तो राम राम भाई सारे बहन है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो अपने दाना बुल और दनौदा गांव से जोटी आई है प्रेग्नेंट होने के लिए। चैंपियनी जोटी है और चैंपियनी जोटा है और डायरेक्ट क्रॉसिंग अप कराओ भाई। अपना ना कोई सिम नहीं तैयार करवा रखे और ना ही आप आगे सिमन की कोई इच्छा है तैयार करने की। तो आप देख सको भाई दाना बुल अपना और